अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। आज हम बात करेंगे बहुत ज़्यादा जिन बच्चियों को या बच्चों को छींकें आ रही हैं, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है और बहुत ज़्यादा सांस लेना मुश्किल हो जाता है। आज इस वीडियो को अंत तक देखना है, सुनना है ताकि आपकी परेशानी ख़त्म हो जाए। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और ये किस तरह आपने कहवे को तैयार करना है और क्या चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है इस दवा के अंदर, जो कि आपको ये फ़ायदा हो जाए। जी तो कैसे हैं नाज़रीन, उम्मीद करते हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में आज हम बात कर रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा जिन लोगों को छींकें आती हैं, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है और मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। आज उनकी परेशानी ख़त्म होने वाली है। जो कि चीज़ें आपने इस्तेमाल करनी है जो कि बहुत ज़्यादा आपकी परेशानी है वो बढ़ रही है और इंशाल्लाह ताला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। जो चीज़ें आपने इस्तेमाल करनी है उसमें है आपने कलवंजी का इस्तेमाल करना है, जो कि आपके किचन में मौजूद है। कलवंजी जो कि मौत के अलावा अल्लाह ताला ने इसके अंदर बहुत ज़्यादा शफा रखी है। और उसके बाद आपने चीनी और शहद का इस्तेमाल करना है। चीनी भी आपके किचन में मौजूद है। इन दोनों में से जो भी आपको चीज़ पसंद हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चीनी का भी। और इसके साथ जो है चाय की पत्ती आप कोई सी भी कंपनी की ले सकते हैं। टिपाल दानेदार ले सकते हैं या आप जो घर में इस्तेमाल करते हैं चाय की पत्ती वो आप ले सकते हैं, या बहुत सारी जो कंपनी अच्छी है चाय की पत्ती की वो आप चाय पत्ती ले लें जिससे जो है चाय बनाते हैं। और ये भी इसमें ऐड करनी है, वो किस तरह ये मैं आपको बताती हूँ कि कहवा आपने किस तरह तैयार करना है। और इसके साथ जो है आपने नमक का इस्तेमाल करना है। नमक जो है लाहौरी नमक आपका होना चाहिए। दूसरा नमक आपने हर एक इस्तेमाल नहीं करना जो कि पिसा हुआ बाजार से मिलता है। ये नमक आपने लेना है, इसको घर में लाकर आपने पाउडर बनाना है। ये हल्का सा पिंक कलर का होता है और ये आपने पीस लेंगे तो ये आपके लिए उमदा नमक होगा। क्योंकि हर वीडियो में मैं ये कहती हूँ कि नमक आप घर में लाकर पाउडर बनाकर इस्तेमाल करें और ज़रूर आपने जो है पाउडर बना लिया होगा। तो इन चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है। आपने इसका कहवा किस तरह तैयार करना है, आपने 1 गिलास पानी ले लेना है। उसके अंदर जो है आपने कलवंजी की चुटकी आपने डालनी है। वो किस तरह, आप मेरे हाथ की तरफ देखें, ये आपकी चुटकी है। एक तो मैं ये बताती हूँ चुटकी ये वाली आपने इस्तेमाल इसमें नहीं करनी क्योंकि इसमें एक शफा है। आपने क्या करना है, ये आपकी बीच वाली जो उंगली है इस उंगली से और ये अंगूठा है आपका, इस तरह आपने इस चुटकी को ऐसे करके इसको उठाना है। तो ये आपकी उंगली के अंदर जो है चुटकियों के दोनों उंगली के अंदर जितनी आपकी ये चुटकी भर जाए कलवंजी की, आपने खूब अच्छे तरीके से इसको भर लेना है। ये आपकी भर गई, ये आपने 1 गिलास पानी में इसको डाल देना है। इन 3 उंगलियों का आपने इस्तेमाल नहीं करना, इन 2 उंगलियों का इस्तेमाल करना है जिस तरह मैंने पकड़ के आपको दिखा रही हूँ। ये भी एक शफा का जो है तरीका है जो कि अल्लाह ताला जरूर शफा देगा आपको। आपने इस तरह जो है इसको कलवंजी को लेना है इन 2 उंगलियों से। तो इन 2 उंगलियों से आपने चुटकी को डालना है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर आपने जो है कहवा को तैयार करना है। इसके बाद जो है आपने ये जो चाय की पत्ती है इसका इस्तेमाल किस तरह करना है कि आपने चाय की पत्ती जो है आपने इस तरह चम्मच आपने आधा ले लेना है। ये आपका चम्मच है। अगर आपको सुप्रीम चाय मिलती है वो इस्तेमाल कर ले, टपालदानी चाय इस्तेमाल करते हैं तो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ आपने चीनी का इस्तेमाल करना है। चीनी भी आप अपने पसंद के मुताबिक इसमें डाल सकते हैं। और जो है नमक जो है आपने 1 चुटकी इस्तेमाल करना है। अगर किसी को ब्लड प्रेशर हाई है वो नमक इस्तेमाल ना करे, वरना बहुत ज़रूरी है कि आपका नमक होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे जो है आपका गले की सफाई हो जाएगी और आपका सीना जो है दर्द हो रहा है वो भी चला जाएगा और आपका जो है बहुत उम्दा और कहवा मज़े का बन जाएगा। तो ये आपने कहवा बनाना है और कम से कम आपने इतना पका लेना है कि आपका आधा गिलास रह जाए। इसको छान कर आपने नीम गर्म पीना है। आप यकीन जाने आपको इतना अच्छा लगेगा, इतना अच्छा फील करेंगे कि आपका सीने का दर्द चला जाएगा और आपके जो है बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं, नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, पानी की तरह नाक बह रही है, ये आपका जो है ख़त्म हो जाएगा। आपका जरासीम अंदरूनी जो है हमारे को जब भी नज़ला ज़ुकाम होता है तो हमारे अंदर जो है बहुत ज़्यादा जो है जरासीम अंदर हमारे चला जाता है जिसकी वजह से हमारे को ये हमला होता है। और जो लोग जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं उनके कुफ्ते मुदाफ़त जो है वो ज़्यादा नहीं होती तो उससे जो है इन लोगों को ज़्यादा हमला हो जाता है। तो इसलिए आपने ये कहवा बनाकर पीना है। मरीज़ को दें, छोटे बड़े सब पी सकते हैं। सर्दी गर्मी आप ये मेरे उसका इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला आप इस बीमारी से दूर हो सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा क्योंकि जब आप मेरी वीडियो को आप लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को ज़रूर दबाते हैं तो इससे जो है मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहेगी और आप घर बैठे इसी तरह के मुफीद और कारगर नुस्खे हासिल करते रहेंगे और अपनी बीमारियों को दूर करते रहेंगे। इसके साथ ही बाजी परवीन को इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह ताला फिर मिलते हैं नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।